दोस्तों चलो जानते हैं कुत्ते ने आखिर ऐसा क्या किया जो ये लड़की अपने हाथ में चाकू को घुसा लेती है। दरअसल दोस्तों ये लड़की अपने कुत्ते को जादू दिखा रही थी, जिसमें दिखाया जा रहा था अगर हाथ में चाकू को घुसा लो तो हाथ को कुछ भी नहीं होता। जिसके बाद घर का डोरबेल बजता है और लड़की यहाँ से चली जाती है। उस लड़की के जाने के बाद ये कुत्ता आकर चाकू को चेक करता है तो चाकू फेंक निकलती है। जिसके बाद ये कुत्ता काफी ज्यादा गुस्से में आ जाता है और ये कुत्ता दौड़ता हुआ जाता है और असली चाकू को लाकर रख देता है। जिसके बाद ये लड़की भी वहाँ पर आ जाती है और आने के बाद असली चाकू को नकली चाकू समझकर अपने हाथ में घुसा लेती है। दोस्तों तो गाइस यार आप लोगों को अगर ये वीडियो जरा भी पसंद आई हो तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। कमेंट में आपका प्यारा नाम जरूर बताना दोस्तों।